आज की इस वीडियो में मैं आपको एक यूनिक पैटर्न बनाना सिखाऊंगा जिसका नाम है गिफ्ट बॉक्स पैटर्न। तो इस पैटर्न को आपको बनाने के लिए सबसे पहले एक सॉल्व क्यूब लेना है और ऊपर दिए गए एल्गोरिदम को अपने क्यूब में अप्लाई करना है। तो तैयार है हमारा गिफ्ट बॉक्स पैटर्न। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो।